बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है। उफनती ब्रह्मपुत्र अपने साथ खेत, घर, सड़कें और लोगों की वर्षों की मेहनत बहा कर ले जा रही है। हजारों परिवार राहत शिविरों में शरण लेने को मजबूर हैं, जबकि कई गांव अब भी चारों ओर पानी से घिरे हुए हैं। कहीं नाव ही एकमात्र सहारा है तो कहीं हेलीकॉप्टरों के जरिए राहत सामग्री पहुंचाई जा रही है। इस मानवीय संकट के बीच देश की राजधानी दिल्ली से भी एक महत्वपूर्ण संदेश आया है। प्रधानमंत्री मोदी ने असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा से फोन पर बात कर राज्य में बाढ़ की स्थिति की विस्तृत जानकारी ली है और केंद्र सरकार की ओर से हर संभव सहायता का भरोसा दिलाया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला। मैं हूं आपके साथ साहिल सुयाल। क्योंकि असम में लगातार बारिश हो रही है, बाढ़ के कारण कई परिवार प्रभावित हुए हैं, कई लोग लापता हैं और वो विजुअल्स, वो तस्वीरें लगातार सोशल मीडिया पर सामने आती जा रही है, जहां से इस बाढ़ की भयावहता का अंदाजा लगाया जा सकता है। ऐसे में सवाल है, आखिर प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के बीच में बातचीत से क्या राहत लोगों को मिलने वाली है। प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्री से प्रभावित इलाकों की मौजूदा स्थिति की जानकारी ली है और कहा है कि केंद्र सरकार राज्य सरकार के साथ पूरी मजबूती के साथ खड़ी है। उन्होंने भरोसा दिलाया है कि राहत, पुनर्वास और पुनर्निर्माण के लिए जो भी सहायता आवश्यक होगी उसे प्राथमिकता के आधार पर उपलब्ध करवाया जाएगा। हेमंत बिस्वा शर्मा ने सोशल मीडिया के माध्यम से भी प्रधानमंत्री से हुई बातचीत की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री ने लगातार दूसरे दिन राज्य की स्थिति पर चिंता जताई है और यह आश्वासन दिया है कि केंद्र सरकार राहत कार्यों में किसी भी प्रकार की कमी नहीं आने देगी। मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री के सहयोग के लिए उनका आभार भी व्यक्त करते हुए कहा कि इस कठिन समय में केंद्र का समर्थन राज्य के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। हालांकि कुछ इलाकों में बारिश की तीव्रता कम होने और जल स्तर में मामूली गिरावट के कारण राहत की उम्मीद जरूर जागी है, लेकिन संकट अभी भी पूरी तरह टला नहीं है। राज्य के कई जिलों में अब भी बाढ़ की चपेट में है। नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं और बड़ी संख्या में लोग अपने घरों से विस्थापित होकर राहत शिविरों में रह रहे हैं। प्रशासन लगातार इलाकों तक भोजन, पीने का पानी, दवाइयां और अन्य आवश्यक सामग्री पहुंचाने में जुटा हुआ है। अब सरकारी आंकड़ों पर नजर डाल लेते हैं एक बार, क्योंकि सरकारी आंकड़े कहते हैं कि इस आपदा ने अब तक दर्जनों लोगों की जान ले ली है। हजारों परिवारों के घर क्षतिग्रस्त हो चुके हैं और लाखों लोग सीधे तौर पर बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। कई क्षेत्रों में सड़क संपर्क टूट चुका है, जिससे राहत पहुंचाना चुनौतीपूर्ण बना हुआ है। इसके बावजूद राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी कि एनडीआरएफ, राज्य आपदा मोचन बल यानी कि एसडीआरएफ, सेना, स्थानीय प्रशासन और स्वयंसेवी संगठन लगातार बचाव अभियान चला रहे हैं। असम में हर साल मानसून के दौरान बाढ़ आती है, लेकिन इस बार की स्थिति को कई विशेषज्ञ असामान्य मान रहे हैं। लगातार भारी बारिश, ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियों का जलस्तर बढ़ना तथा निचले इलाकों में जलभराव ने व्यापक तबाही मचाई है। कृषि भूमि जलमग्न हो चुकी है, पशुधन का भी बड़ा नुकसान हुआ है और ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर गंभीर असर पड़ा है। सबसे ज्यादा परेशानी उन परिवारों को हो रही है जिनकी आजीविका खेती और पशुपालन पर निर्भर है। बाढ़ का असर केवल गांव तक ही सीमित नहीं है। कई कस्बों और शहरी इलाकों में भी सड़कें पानी में डूब चुकी हैं। स्कूलों को अस्थायी राहत शिविरों में बदल दिया गया है, जबकि कई सरकारी कार्यालय और स्वास्थ्य केंद्रों के कामकाज पर भी असर पड़ा है। बिजली और संचार सेवाओं में व्यवधान के कारण कई इलाकों में लोगों का संपर्क बाहरी दुनिया से टूट चुका है, जिससे धीरे धीरे बहाल करने की कोशिश भी की जा रही है। राहत शिविरों में रहने वाले लोगों के सामने सबसे बड़ी चुनौती सामान्य जीवन में लौटने की है। प्रशासन की ओर से भोजन, चिकित्सा और स्वच्छ पेयजल की व्यवस्था की जा रही है, लेकिन लंबे समय तक विस्थापन लोगों के लिए मानसिक और आर्थिक दोनों स्तर पर बड़ी परीक्षा बन चुका है। छोटे बच्चे, बुजुर्ग और गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष चिकित्सा सुविधाएं भी उपलब्ध करवाई जा रही हैं। अब राज्य सरकार ने बाढ़ प्रभावित जिलों में अधिकारियों को लगातार निगरानी रखने के निर्देश दिए हैं। जल संसाधन विभाग, स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन के बीच समन्वय बढ़ाया गया है ताकि जल जनित बीमारियों को रोका जा सके। साथ ही प्रभावित परिवारों के लिए पुनर्वास योजना पर भी काम शुरू किया गया है। इसी बीच केंद्र सरकार की विभिन्न एजेंसियां भी राज्य सरकार के साथ मिलकर हालात पर नजर बनाए हुए हैं। आवश्यक होने पर अतिरिक्त राहत सामग्री, वित्तीय सहायता और विशेषज्ञ टीमों के भेजने की तैयारी भी की जा रही है। केंद्रीय नेतृत्व ने स्पष्ट कर दिया है कि प्रभावित लोगों को राहत पहुंचाने में किसी प्रकार की देरी नहीं होनी चाहिए। मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा लगातार प्रभावित इलाकों का दौरा कर रहे हैं। वे अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठकें कर रहे हैं, राहत कार्यों की निगरानी कर रहे हैं और स्थानीय प्रशासन को निर्देश दे रहे हैं
कि किसी भी प्रभावित परिवार तक सहायता पहुंचाने में लापरवाही नहीं होनी चाहिए। उन्होंने पहले ही सेना और भारतीय वायुसेना को आवश्यकता पड़ने पर तत्काल बचाव अभियान के लिए तैयार रहने को कहा था, ताकि किसी भी आपात स्थिति में लोगों को सुरक्षित निकाला जा सके। अब विशेषज्ञ मानते हैं कि असम की भौगोलिक स्थिति और ब्रह्मपुत्र नदी का विशाल जल ग्रहण क्षेत्र हर वर्ष बाढ़ की चुनौती पैदा करता है, लेकिन बदलते जलवायु पैटर्न और अत्यधिक वर्षा की घटनाओं ने इस संकट को और गंभीर बना दिया है। इसलिए केवल राहत और बचाव ही नहीं, बल्कि दीर्घकालिक बाढ़ प्रबंधन, नदी तटों की सुरक्षा, बेहतर जल निकासी व्यवस्था और वैज्ञानिक योजना पर भी ध्यान देना आवश्यक है। राजनीतिक स्तर पर भी इस आपदा को लेकर सक्रियता बढ़ चुकी है। केंद्र और राज्य सरकार दोनों लगातार स्थिति की समीक्षा कर रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री द्वारा मुख्यमंत्री से सीधे बात करना इस बात का संकेत है कि केंद्र सरकार इस आपदा को गंभीरता से ले रहा है और राहत कार्यों को सर्वोच्च प्राथमिकता दे रहा है। फिलहाल मौसम विभाग की भविष्यवाणी और नदियों के जलस्तर पर सभी की नजरें हैं। यदि बारिश नियंत्रित रहती है तो आने वाले दिनों में जलस्तर और नीचे आ सकता है, जिससे राहत कार्यों में तेजी आएगी। लेकिन अगर दोबारा भारी वर्षा हुई तो हालात और बिगड़ जाएंगे। ऐसे में प्रशासन पूरी तरह सतर्क है और किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए सभी संबंधित एजेंसियों को अलर्ट पर रखा गया है। असम के लाखों लोगों के लिए ये एक कठिन परीक्षा है। एक ओर प्राकृतिक आपदा ने उनके जीवन को अस्त व्यस्त किया हुआ है, वहीं दूसरी ओर राहत और पुनर्वास की उम्मीद उन्हें आगे बढ़ने का साहस दे रही है। केंद्र और राज्य सरकारों के समन्वय, राहत एजेंसियों की मेहनत और स्थानीय लोगों के सहयोग से अब सबसे बड़ी चुनौती यही है कि प्रभावित परिवारों को जल्द से जल्द सुरक्षित जीवन और सामान्य परिस्थितियों में वापस किया जाए। ऐसे में आपको क्या कुछ लगता है, कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।